जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, आपका नाम क्या है जी मेरा नाम मोहम्मद अब्बास है। और आप किधर से हैं? मैं दिल्लावर से हूँ, माल्टन वाइट्स में क्रिकेट से। अच्छा, माल्टन वाइट्स क्लब से हैं जो है ना, क्रिकेट क्लब जो है ना, उससे क्या मसला हुआ था ये आपको? मैं मैच में ग्राउंड में डाइव लगाते हुए गिरा था। अच्छा, तो शोल्डर में पेन। शोल्डर की पेन निकल गई है जो है ना, और ये कितने दिन से जो है ना निकली हुई है? ये 20-25 दिन हो गए 20-25 दिन से आप क्रिकेट नहीं खेल नहीं खेली। हाँ। और उम्र कितनी है आपकी? मेरी 18 साल। तो क्रिकेट पे आपका क्या लेवल है, क्या क्या खेला हुआ है मैं आपने? 19 में खेला हूँ। अंडर 19 खेले हैं, ठीक है, गुड। कौन से शोल्डर में पेन है? ये वाली है, ये हाथ से है, यहाँ पे तो नहीं है किधर? ठीक है। ये देखिए जी, ये ओ ओ ओ कितना को ऊपर जा सकता है? बस बस। और ये ओ, और ऐसे दबाएं, दर्द तो नहीं मैं ऐसे नहीं। है? नहीं। ये अभी देखें जी, इनका शोल्डर जो है ना वो यहाँ से ऊपर नहीं जा रहा, इनको फ्रोजन शोल्डर हो गया, एंगल इनका जो है ना वो ठीक नहीं जो है ना हो रहा। तो अभी हम इनका जो है ना एंगल ठीक करेंगे और इंशाल्लाह ये बाजू अभी जो है ना ऊपर जाना शुरू हो जाएगी सीधा। अच्छा, ढीला छोड़ो। आनंद बिल्कुल ढीला छाड़ दे, जिसम जिसम ढीला छाड़ बिल्कुल। सीधा देखो। बैठ। जान दे हथ, जान दे हथ। हैं, कट गया दर्द? हाँ जी। हैं, जी चला गया ना, दर्द घटता जाएगा, ठीक है। जी पहले तेरी बाजू तेरी सी जा रही, ठीक है। जी। हाँ।